हेलो बच्चों, आज हम कंस्ट्रक्शन टॉय व्हीकल के नाम सीखेंगे हिंदी और इंग्लिश में। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रेलर। इसे हिंदी में डंप ट्रेलर कहते हैं। ये मिट्टी और सीमेंट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करती है। बच्चों, ये बुलडोज़र है। इसे हिंदी में बुलडोज़र कहते हैं। ये मिट्टी को हटाने का काम करती है। ऐसी और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखो बच्चों, ये एक्सकवेटर है। इसे हिंदी में उत्खनन यंत्र कहते हैं। ये एक बड़ी मशीन होती है जो ज़मीन से मिट्टी खोदने का काम करती है। देखो बच्चों, ये क्रेन है। इसे हिंदी में भार उठाने की मशीन कहते हैं। ये भारी सामान को उठाने और एक जगह से दूसरी जगह रखने का काम करती है।